अगर आप पहली दफ़ा हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो हमारे चैनल को पाकिस्तानी ट्रैक्टर को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की ट्रैक्टर से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आज हम आपको दिखा रहे हैं फोर्ड ट्रैक्टर, ओल्ड मॉडल है और ये एक ऊपर बहुत ज़्यादा चढ़ाई चढ़ रहा है जहाँ पे ये फंस जाता है और फिर कैसे ड्राइवर इसको बाहर निकालते हैं। मुकम्मल वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।